पहले तुम ये सुनो। तो इसको कहते हैं मफल साउंड इफेक्ट एंड इसे बनाना प्रीमियर प्रो में बहुत ही इजी। तो सबसे पहले तुमको प्रीमियर प्रो ओपन कर लेनी है, देन वी हैव टू इंपोर्ट द ऑडियो। देन एफएक्स पैनल में जाकर हम लोग को पैरामेट्रिक इक्वलाइजर को डाल देनी है ऑडियो में, एंड जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे वैसे फॉलो करते जाओ। ये बटन को क्लिक करके थोड़ा ग्राफ को थोड़ा नीचे कर देना है, एंड देयर यू गो, यू हैव जस्ट क्रिएटेड द मफल साउंड इफेक्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय, आदियोस।